वाराणसी से कप सिरप तस्करी सिंडिकेट के खिलाफ पुलिस ने शिकंजा और कस दिया है। यहां सोनभद्र एसआईटी की टीम तस्करों की काली कमाई से बनाई गई अवैध संपत्तियों को कुर्क करने पहुंच रही है। शिवपुर के भरलाई से लेकर पिंडरा और मौडौली तक करोड़ों की बेनामी संपत्तियों को आज सीज किया जाएगा। सीधे रुक करते जयपाल हमारे सहयोगी इस खबर पर जुड़ चुके हैं। जयपाल, क्या कार्रवाई शुरू हो चुकी है? बिल्कुल, देखिए सोनभद्र एसआईटी की टीम इस वक्त मौके पर पहुंच चुकी है। ये भरलाई वाला इलाका है जहां पर आवासीय प्लॉट जिसकी कीमत 76 लाख बताई जा रही है, उसको आज सीज करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तकरीबन 7 करोड़ की ये पूरी प्रॉपर्टी आज बनारस के अलग अलग इलाकों में एसआईटी सोनभद्र सीज करने के लिए पहुंची है। शुभम जायसवाल यानी कोडिन माफिया के तौर पर पूरे पूर्वांचल में एक नेक्सस के तौर पर उभरा और उसको लेकर आज उसकी कमर तोड़ने के लिए ये सोनभद्र एसआईटी की टीम यहां पर पहुंची है और एसआईटी टीम को लीड करते हुए प्रणय जी यहां पर मौजूद हैं। कुल कितने करोड़ की ये संपत्ति है जिसको सीज किया जा रहा है? नियर अबाउट 6 करोड़ की है जी। और अलग अलग इलाकों को चिन्हित किया गया है? जी, ये भरलाई का है और इसकी कीमत करीब 76 लाख है। इसके अलावा बैंक के जो पैसे हैं बैंक में जो जमा है उसको भी सीज किया जा रहा है? जी, उसको भी सीज किया जा रहा है। ये अतिरिक्त संपत्ति है जो हमने पहले माननीय न्यायालय के आदेश से करीब 28 करोड़ 50 लाख रुपए की संपत्ति उनकी मूवेबल और इमूवेबल सीज की थी। उसके अतिरिक्त ये संपत्ति हम लोगों ने चिन्हित की जो अभी तक किसी ने चिन्हित नहीं किया था पहले। तो हम लोग की कार्रवाई चल रही थी, फिर सीजर का हम कर रहे हैं। 5 प्रॉपर्टी है वहाँ पे जगदीशपुर में है, पिंडरा तहसील में 5 प्रॉपर्टी उनकी, और एक प्रॉपर्टी इनकी ये भरलाई की और एक मड़ौली की है। अच्छा, इसके अलावा जो गाड़ियां हैं जो अवैध रूप से शुभम ने खरीदी थी वो भी आज सीज होगा? जी, उनकी भी। कितनी गाड़ियां हैं उनकी? आज गाड़ी 4 है और पहले एक मर्सिडीज थी, आज एक फॉर्च्यूनर है और एक वो है i20 है और 2 टू व्हीलर हैं। आज एक फॉर्च्यूनर को भी सीज किया जाएगा। जी, ये जी। किस लोकेशन पर गाड़ियां खड़ी हैं? जी, अभी गाड़ी का लोकेशन एग्जैक्ट नहीं मालूम है, हम लोग ट्रेस कर रहे हैं तो उसको हैंडओवर ले लेंगे। और ये जो प्लॉट है सर, ये कितने लाख की प्रॉपर्टी है? ये करीब 76 लाख की है। और कितना है, कितने एकड़ में फैला है ये करीब 7200 वर्ग फीट है। 7200 वर्ग फीट की ये पूरी प्रॉपर्टी है। पहले हम आपको ये लोकेशन दिखाते हैं। शुभम जायसवाल ने अपने गुंडागर्दी के दम पर, अपने रसूख के दम पर इस प्रॉपर्टी को हासिल किया था। और ये देखिए, ये पूरी टीम यहाँ पर जो पहुंची है, अब ये जब्तीकरण की कार्रवाई को लेकर यहाँ पर पोस्टर लगाने की शुरुआत की जा रही है। इससे पहले एक और जानकारी आपको दें कि यहाँ पर पहले ही रोहनिया पुलिस ने इस संपत्ति को फ्रीज कर दिया है। इस संपत्ति को पहले ही फ्रीज करने को लेकर नोटिस चस्पा की गई थी और अब यहाँ सोनभद्र एसआईटी पहुंची हुई है और ये संपत्ति को सीज करने की जो प्रक्रिया है वो शुरू की जा रही है। जबरदस्त तरीके से ये कार्रवाई यहाँ पर देखी जा सकती है और ये लगातार कार्रवाई चलती हुई नजर आ रही है। पूरी एसआईटी टीम यहाँ पर पहुंची हुई है और आज ये 76 लाख की जो प्रॉपर्टी आप देख रहे हैं एसआईटी सोनभद्र इस वक्त सीज करने जा रही है। इसके अलावा 7 लोकेशंस पर 7 करोड़ की पूरी प्रॉपर्टी को आज सीज किया जाएगा। लग्जरी गाड़ियों को भी एसआईटी टीम आज यहां से उठाने वाली है और बैंक में जो खाते में पैसे पड़े हुए हैं शुभम के, आज उसको भी सीज करने की कार्रवाई यहां पर चल रही है। और कहा जा रहा है कि लाखों रुपए जो बैंक में है शुभम जायसवाल के अवैध रूप से, उसको सीज किया जाएगा। और ये देखिए, शुभम जायसवाल ने कितना रसूख दिखाया था, इसका सबूत दिखाता। देखिए, शुभम जायसवाल अधिवक्ता लिखता है और इसके नाम बकायदे देखिए, अलग अलग तरह के लोगों के नाम इस गेट पर लिखे हुए हैं। यानी ये संपत्ति उस रसूख का इस्तेमाल करते हुए ये शुभम जायसवाल ने अर्जित की और खुद को अधिवक्ता बताया। इसके बाद इन लाखों की प्रॉपर्टी को यहाँ पर देखिए, ये अनाउंसमेंट चल रही है लगातार। एक प्लाट ये है आपका भरलाई का, ये करीब 2750 वर्ग फीट है। 7200 वर्ग फीट का एक प्लाट है मड़ौली में, उसकी कीमत करीब 1 करोड़ 23 लाख है। और वहाँ पे जगदीशपुर में प्लाट है तो वहाँ पे 5 प्लाट है जिसमें 46 लाख के 3 प्लाट और 60 लाख के 2 प्लाट। तो उसकी भी प्रॉपर्टी है, इमूवेबल है प्रॉपर्टी। 4 व्हीकल्स हैं। पहले एक व्हीकल्स ऑलरेडी हमने सीजर में डाल रखा है माननीय न्यायालय के आदेश से मर्सिडीज को, उसको ट्रेस किया जा रहा है। और 4 व्हीलर्स और हैं जो जल्द ही हम हैंडओवर ले लेंगे, लेकिन उनके सीजर का आदेश पारित हो गया और उसको हमारी कस्टडी में आ जाएगा वो।
देखिए, तो ये जो लगातार अनाउंसमेंट है उसको अब कर दिया गया है और जो सीज करने की प्रक्रिया है वो अब शुरू कर दी गई है। और अब यहाँ पर ये दिखाते हैं आपको, ये नोटिस जो है वो चस्पा कर दी गई है और संपत्ति को एनडीपीएस की धारा 68F1 के तहत इसको सीज किया गया है। और ये बताया गया है कि ये जो प्रॉपर्टी है वो कितने रुपए की है और इसको किस वजह से सीज किया जा रहा है, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण है। और एसआईटी सोनभद्र की पूरी टीम यहाँ पर लगी हुई है। ये बड़ी कार्रवाई कोडीन माफिया के खिलाफ यहाँ पर दिखाई दे रही है। शुभम जायसवाल, उसके पिता भोला जायसवाल की अवैध संपत्तियों पर लगातार ये कार्रवाई चलती हुई नजर आती है। और इसके बाद पहले वाराणसी पुलिस, अब फिर एसआईटी सोनभद्र की टीम यहाँ पर पहुंचती है। जबरदस्त तरीके से यहाँ उसके पूरे नेक्सस को ध्वस्त करने की कार्रवाई होती है। न सिर्फ प्रॉपर्टीज बल्कि बैंक में पड़े हुए पैसे भी जब्त किए जाते हैं। इसके अलावा जो लग्जरी गाड़ियां शुभम ने इस अवैध संपत्ति से हासिल किया, अवैध कमाई से हासिल किया, उसको भी यहाँ पर जब्त करने की कार्रवाई चल रही है। पूरा दृश्य आपको दिखाते, देखिए बेहद ही पॉश इलाका है। ये शिवपुर का भरलाई वाला इलाका है जहां पर एक बड़ा सा यहाँ पूरा जो मॉल है, जो इस तरह की बिल्डिंग्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, वो यहाँ पर बन रहे हैं। और उसी इलाके में ये शुभम ने अपने रसूख का इस्तेमाल करते हुए, बाकायदा गुंडागर्दी करते हुए ये पूरा जो प्रॉपर्टी था उसको यहाँ पर लिया था। और ये अपने आप को अधिवक्ता बता रहा था, अपने और साथियों को लेकर पूरा नाम बाकायदा इसने चस्पा किया और अब जाकर ये पूरी कार्रवाई को अंजाम दे रहा है। अलग अलग लोकेशंस पे अलग अलग तरह की प्रॉपर्टी, कहीं मार्केट दाम से ज्यादा पैसे देकर खरीदे, कहीं रसूख का इस्तेमाल किया। तो शुभम ने कोडीन से जो पैसा कमाया उसमें अकूत संपत्ति, अवैध संपत्ति अपने और अपने परिवारजनों के नाम पर अर्जित की। और आज इसी संपत्ति पर ये चाबुक चलाते हुए एसआईटी सोनभद्र की टीम यहां पर पहुंची है। जबरदस्त तरीके से ये कार्रवाई लगातार चलती हुई नजर आ रही है। अब ये कहा जा रहा है कि अब कोडीन माफिया की कमर पूरी तरीके से टूटती हुई सी नजर आती है, क्योंकि पहले ही वाराणसी की पुलिस ने 3 ऐसे शातिर लोगों को पकड़ा था जो शुभम जायसवाल के बेहद करीबी थे, जिसमें विकास सिंह नरवे की गिरफ्तारी हुई थी। इसके अलावा आकाश पाठक, अंकित जायसवाल, ये तमाम 3 ऐसे लोग हैं। ये संपत्ति भी कुर्क की जा रही है, इसकी भी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। बहुत शुक्रिया जयपाल, ये जानकारी और वहां की तस्वीरें पहुंचाने के लिए। आगे